अगर एक आर्टिस्ट हो तो एक आर्टिस्ट की तरह सोच रखना। ये फॉलोअर्स, लाइक्स और कमेंट्स वाले गेम में मत पड़ना। आप कुछ भी बनाते हो, वीडियोस बनाते हो, डिज़ाइन बनाते हो या पेंटिंग, पोएट्री, इन सब का शौक है आपको, प्लीज़ करो। फॉलोअर्स वगैरह के झंझट में मत पड़ो। टू बी ऑनेस्ट, आपकी कला बहुत ज़्यादा प्राइसलेस है, ठीक है। आप उसको जज मत कीजिए आपके फॉलोअर्स, व्यूज़ और कमेंट्स के बेसिस पे। This is just a gentle reminder to all of you, whatever you are doing is priceless. Please keep doing it. Do not beg for followers. Do not beg for likes. Do not beg for comments.